सबसे पहले आप बाइक की आवाज़ सुने। आवाज़ सुनी आपने कितनी ज़्यादा बुरी है। इस आवाज़ के लिए आप किसी भी मैकेनिक के पास जाएंगे तो आपको बोलेंगे कि आपकी बाइक की केम गरारी न्यू डलेगी, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि कैसे ख़त्म होगी। ये आवाज़ आप घर में भी ख़त्म कर सकते हैं अगर टूल आपके पास मौजूद हो। ये बोल्ट है 12 नंबर का, ये हमने खोल लेना। इंशाल्लाह वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल साबित होगी। वीडियो को आपने लाइक करना है, शेयर लाजमी से कर देना ताकि किसी का फ़ायदा हो जाए। तो ये देख सकते हैं, ये हमने बोल्ट निकाल लिया बाहर। ये बोल्ट जो है इस रॉकर जो है पिन के साथ अटैच है। ये हमने खोल लिया। पेचकस हमारे पास होना चाहिए एक मुंह वाला। इसकी मदद से जो है हम इसे घुमाएंगे। जिस रुख पहले चला ये मैं आपको निशान भी लगा के दिखा देता हूँ। ये हम इस पे निशान लगा रहे ताकि आपको वाज़ेह पता चले कि मैंने चेंजिंग की है कि नहीं। ये देखें, ये नीचे की तरफ हमने निशान लगा दिया। अब जो है हम पिस्टन को टॉप पे कर लेंगे, किक लगा के, जहाँ पे हमारी बाइक का इंजन टॉप पोजीशन पे आ जाए। फिर हमने इसको इसी तरह घुमा। तो अब हम इसे घुमा देंगे दूसरी साइड पे। ये थोड़ा हार्ड है, हम हथौड़ी की मदद से पेचकस चोट लगा के इसको घुमाएंगे। तरीका दोस्तों बहुत ही शॉर्ट है जो मैं आपको बता रहा हूँ। इंशाल्लाह ये करने के बाद आपके हज़ारों रुपए का फ़ायदा हो जाएगा और आप उसी मैकेनिक को जाके दिखाएंगे कि तुम तो बोल रहे थे कि यार इसकी केम गरारी न्यू डलेगी और इसका काम होगा। ये देखें मेरी बाइक बिल्कुल ठीक हो चुकी। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। ये देखें हमने निशान लगा के इसको ऊपर की तरफ घुमा लिया। ये आवाज़ ख़त्म किस तरह होती है दोस्तों। ये जो हमारी पिन है रॉकर वाली, इसके साथ चलते हैं रॉकर जो ऊपर हेड के वाल को मूव कराने में मदद करते हैं। तो जब ये पिन की एक साइड घिस जाती है तो हम दूसरी साइड चला के इसकी आवाज़ को ख़त्म कर लेते हैं। ये छोटे छोटे काम होते हैं दोस्तों। ये आप जो है तजर्बे के साथ ही सबको आते हैं और इंशाल्लाह आप आईडी को फॉलो कर लें। मैं इसी तरह के लिए आपके लिए हेल्पफुल वीडियो बनाता रहूँगा। वीडियो को लाजमी से शेयर कर दीजिएगा। कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर दीजिएगा। फाइनल हम बाइक को स्टार्ट करने लगे हैं दोबारा। आपने देखा माशाल्लाह साउंड इसका ज़बरदस्त हो चुका है। मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए लाइक करें। आईडी पे पहली बार है ज़रूर फॉलो कर लें। मिलते हैं नई वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।